हेलो एवरीवन, आज हम बनाने जा रहे हैं सर्दी के लिए काढ़ा। इसके लिए लेंगे काली मिर्च का पाउडर, अजवाइन का पाउडर, काला नमक और लेंगे इसके लिए इलायची पाउडर, हरी इलायची का पाउडर। इन चारों को हम पीस लेंगे और फिर लेंगे अदरक। अदरक का ऊपर का छिलका आप निकाल लीजिएगा, छिलके को आप चाहे में यूज कर सकते हो। अब कर लेंगे इसका हम कद्दूकस या फिर आप पीस लीजिएगा। अब लेंगे 1 कप हम या 1 कटोरी गुड़। गुड़ को हम कढ़ाई पे चढ़ाएंगे, थोड़ा सा पानी गिरेंगे ताकि हमारा गुड़ पिघल जाए और जो भी हमारा था अदरक उदरक का मसाला इसमें डाल देंगे। 2 मिनट तक इसे पकाएंगे। कांच की बोतल में इसको आप स्टोर कर रख सकते हो। जब भी आपको खांसी हो तो इसे आप खा सकते हो। वीडियो अगर आपको ज़रा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।